आज मैं आपको कपालभाति से होने वाले जो सबसे बड़े फायदे होते हैं वो बताना चाहता हूँ। क्या आप जानते हैं जब हम श्वास लेते हैं तो हवा के साथ साथ बहुत सी छोटी छोटी गंदियां भी हमारे अंदर चली जाती हैं। ये गंदे कण हमारे नाक के रास्ते होते हुए हमारे दिमाग में जमा होने लगती है और ये हमारे सोचने समझने की क्षमता को कम करने लगती है। जब हम कपालभाति करते हुए जोर से और ताकत से श्वास को बाहर फेंकते हैं तो इससे हमारे नाक के रास्ते एक जबरदस्त खिंचाव पैदा होता है। यही खिंचाव हमारे दिमाग में जमा हो रही सारी गंदगी को खींचकर बाहर निकाल फेंकता है। इससे हमारा दिमाग अंदर से साफ हो जाता है और पहले से ज्यादा बेहतर तरीके से काम करने लगता है और दिमाग से जुड़ी कई परेशानियां जड़ से खत्म होने लगती है। अगर आपको कपालभाति करने का जो सबसे सही तरीका है वो जानना है तो आप मेरा कपालभाति का दूसरा वीडियो देखिए।